अगर आप भी दरवाजे खोलते हो तो उनमें से आवाज़ आने लगती है जो कि बहुत डिस्टर्ब करती है और आप उनसे बहुत परेशान हो जाते हो। आप सोचते हो कि हम इसको कैसे बंद करें। आपको सोचने की कोई बात नहीं है, हम हमारी वीडियो में बता देंगे। लेकिन उस पहले माँ और पैसों में किसे चूज़ करेंगे। माँ चूज़ करने वाली वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। माँ के आगे इन पैसों का क्या ही मूल्य है। वीडियो का एंड बिल्कुल भी मिस मत करना, क्योंकि इसको एंड आपको कुछ जानकारी देख कर जाएगा। चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। आपके डोर में से आवाज़ आने लगे तो आपको उसके पुर्जे पर साबुन लगाकर ड्राई से सुखा देना है। इससे वह आसानी से सूख जाएगा और आवाज़ भी नहीं करेगा। ये देखिए वाह।